घने जंगल में एक खूंखार शेर रहने लगा था। वह रोज गांव के पास आकर जानवरों और इंसानों को डराता, खेत उजाड़ देता और सबकी जिंदगी मुश्किल बना चुका था। जंगल और गांव दोनों जगह भय का माहौल था। कोई भी शेर के सामने जाने की हिम्मत नहीं करता था। उसी जंगल में एक छोटा लेकिन समझदार तोता रहता था। उसने देखा कि डर के कारण सब चुप हैं, पर अगर कोई उपाय न हुआ तो कई जानें जा सकती हैं। तोते ने चालाकी से काम लेने का फैसला किया। वह उड़कर पहाड़ी के ऊपर गया, जहां शेर आराम करता था। तेज आवाज में तोता बोला, शेरराज, शिकारी आ रहे हैं। उन्होंने पूरे जंगल को घेर लिया है। शेर घबरा गया और गुफा की ओर भागा। उसी समय तोते ने गांव वालों और जानवरों को इशारा देकर सुरक्षित जगह पहुंचा दिया। जब शिकारी पहुंचे, जंगल खाली था। शेर को अपनी गलती समझ आई। उसने वादा किया कि वह अब किसी को परेशान नहीं करेगा। छोटा सा तोता अपनी बुद्धि और हिम्मत से सबकी जान बचा गया। तो